जब अंदर से आवाज आती है कि खड़ा हो, तैयार होकर अपने इस शरीर को तोड़ने के लिए निकल पड़, तब बस आंख बंद करके निकल जाना चाहिए, क्योंकि कुछ देर और इंतजार करना हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। पूरे दिन किसी का वर्कआउट करने का मन नहीं करता, लेकिन एक बार तो हर किसी का कर ही सकता है, और हमें फैसला उसी समय लेना होता है। वही एक बार हमारा बार बार हो जाना चाहिए। डेली जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन डेली जाना हमें बहुत बड़ा बना सकता है। एक बार को बार बार, रोज बस एक बार जाके ही आराम से बनाया जा सकता है। फिर बीच में एक्सक्यूजेस आ जाती है ना।